ओब्लिवियन का यह मैनुअल हैंड प्रेस चॉपर किचन के रोजमर्रा के काम को काफी आसान बना देता है। इसका मैट फिनिश डिजाइन देखने में अच्छा लगता है और पकड़ने में भी आरामदायक है। इसमें लगे 3 शार्प स्टेनलेस स्टील ब्लेड सब्जियों, फलों, प्याज, लहसुन और ड्राई फ्रूट्स को जल्दी और बराबर काट देते हैं। मजबूत ABS प्लास्टिक बॉडी इसे लंबे समय तक टिकाऊ बनाती है। हाथ से दबाकर चलने वाला सिस्टम होने के कारण बिजली की जरूरत नहीं पड़ती। सफाई भी आसान है क्योंकि इसे खोलकर आराम से धोया जा सकता है। छोटा और कॉम्पैक्ट होने से यह कम जगह घेरता है। कुल मिलाकर यह चॉपर समय बचाने वाला, उपयोगी और पैसे वसूल किचन टूल है।